हाँ पैसे में आज जी आज में जी हाँ जी हाँ, इसलिए वेट कर रहे हैं कि चलो तो शिफ्टिंग हो जाए, तुम सुकून से अपने घर में बैठ जाए तो फिर ही। हाँ जी हाँ और मैं डॉक्टर से पूछूंगा कि बस वो यहाँ पे आके कर देगा या नहीं कर देगा, ये भी पूछूंगा। जी चले ठीक, बेहतर हो गया बेहतर हो गया। और ये कोशिश करके ना शिफ्टिंग कर 15 से पहले पहले कंप्लीट करवा दे शिफ्टिंग। हाँ इंशाल्लाह मैं यही कोशिश होगी इंशाल्लाह। जी जी आज मैं शाम को पैसे भेज दूंगा आपके अकाउंट में। हाँ हाँ ठीक ठीक हाँ ओके। अच्छा भाई जी जी हेलो हेलो जी जी बिजली का बिल और टैक्स वगैरह के लिए आने अगर हम देखें इसीलिए अगर लोग पैसे दें ठीक है, नहीं तो लोग मैं बात कर। हाँ चलो वो मुझे हाँ जी अकाउंट करके भेज देना। आज तो मैं वो किराए के भेज दूंगा कंप्लीट, तो फिर 2-4 दिन में वो भी भेज दूंगा बिल वगैरह भी। हाँ जी जी ठीक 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 ओके अल्लाह हाफिज़।